जय सिया राम दोस्तों। आज के इस वीडियो में मैं 70 प्लस साउंड इफेक्ट देने वाला हूँ जो अभी ट्रेंडिंग में चल रहा है, वही सब साउंड इफेक्ट। उसे डाउनलोड कैसे करना है वो जानना चाहते हो तो आगे वीडियो में बने रहना। उससे पहले मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ साउंड इफेक्ट को। ये सभी साउंड इफेक्ट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो।